बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम सामीन। 15 जुलाई 2025 का दिन और सुबह के 7 बजे मौसम और दरियाओं के हवाले से आपको अपडेट कर देता हूँ। एक तो त्रिबेला डैम के फिर से स्पिलवेज खोले जा रहे हैं, वहाँ से पानी की मिकदार में इजाफा किया गया क्योंकि हालिया बारिश स्पेल की वजह से जो है मज़ीद अपस्ट्रीम में इजाफा हो सकता है। और साथ इदारों ने काबुल के ट्रिब्यूटरीज़ या नदी नालों में भी तुग़यानी का कहा हुआ है। डीजी खां के नदी नालों में भी तुग़यानी है और इसके साथ तमाम दरियाओं के कैचमेंट एरियाज़ में जो बारिशें हो रही हैं इनके हवाले से FFD ने या NDMA ने कह रखा है कि 16 जुलाई यानी कल के बाद दरियाओं में जो रवानी है या तुग़यानी है वो ज़्यादा हो सकती है और आगे चलकर जो है एक ताकतवर सिलसिला और भी पेनिट्रेट करेगा। इस वक्त सिंध के मुख्तलिफ इलाकों में जो बादल वगैरह हैं वो छाए हुए हैं, लेकिन अगले 24 घंटों में ज़्यादा शिद्दत के साथ एक और सिलसिला दाखिल होगा। इस वक्त बीकानेर या राजस्थान में एक बहुत बड़ा सिलसिला मौजूद है जो कि अगले 24 घंटों में या 12 से 24 घंटों में पाकिस्तान की हदूद में फिर से दाखिल होगा। रहीम यार खां ये इन तमाम इलाक़ात में एक मगरबी एक और जो है वो मशरक़ी सिलसिला है। इस वक्त जनूबी पंजाब के मुख्तलिफ इलाकों में तेज़ बारिश बरसा रहा है। अल्हम्दुलिल्लाह इस सीज़न की सबसे अच्छी बारिश यानी 10 माह के बाद हमारे यहाँ अच्छी खासी बारिश हुई है। 40-50 मिनट मूसलाधार बारिश लगी है, खेत भर गए हैं, तो ये खुश आइंद बात है। इसी तरह मुजफ्फरगढ़, कोटद्दू और पीछे फैसलाबाद, जंग या इधर व्याड़ी, लोतरा, खानेवाल, विसाईवाल यानी इस पूरे जनूबी पंजाब और वस्ती पंजाब या अपर पंजाब के मुख्तलिफ इलाकों को अपनी लपेट में इस सिलसिले ने लिया हुआ है। और जो आगे चल कर सिलसिला आ रहा है वो अभी सरहद के उस पार है यानी राजस्थान वाली साइड पे है। जब वो आएगा तो और शिद्दत के साथ बारिश बरसाएगा। और ये सिलसिले जो तमाम सिलसिले हैं, अच्छा ये अपना बलूचिस्तान में भी, सिंध में भी, खैबर पख्तूनख्वा में, आज़ाद कश्मीर, गिलगित बल्तिस्तान, पंजाब, इन तमाम पाकिस्तान भर के अक्सर बेशतर इलाकों में बारिश हो रहेगी 19 जुलाई तक। अच्छा यहाँ पे मैं आपको बताता चलूँ कि ख़ास कर जो रावी, चनाब, सतलुज और ब्यास इसके कैचमेंट एरियाज़ में जो बारिशें हैं वो शिद्दत इख्तियार कर रही हैं। और जुमे वाले दिन जो बारिश है जम्मू और कश्मीर या उन इलाका जात में यानी 18 जुलाई को वो शदीद किस्म की बारिश है। अभी मैंने उसका जायज़ा लिया है सेटेलाइट से और जिस तरह से वहाँ पे एक स्पेल या बादल शो हो रहे हैं उससे लग रहा है कि अगर वो बरस गए जिस तरह से अब मैदानी इलाकों में इधर जनूबी पंजाब में बरस रहे हैं तो फिर सूरत हाल और भी ख़राब हो सकती है। दरिया चनाब में कोई बड़ा सैलाबी रेला आ सकता है या दीगर दरियाओं में, मतलब सतलुज में अभी डैम तो भर रहे हैं, ये आगे पीछे, और रावी में या ब्यास में, तो इस तरह की सूरत हाल है। अब दरियाओं का डाटा ताज़ा तरीन में शेयर कर देता हूँ। दरिया सतलुज में गंडा सिंह वाला पर 2000 क्यूसेक ये ताज़ा डाटा है। सुलेमान की पर 17,370 क्यूसेक डाउन स्ट्रीम है, खासा पानी है छोड़ा है। इस्लाम पर भी खासा पानी है। चलें आप जलालपुर, पीरवाला या बहावलपुर से आगे जाएगा, दरिया खुश्क पड़ा था, तो अब इस्लाम पर से जो अखराज है वो 8,329 क्यूसेक किया जा रहा है। दरिया रावी में जसर पर 1100, शादरा पर 9,575, बल्लो की पर 23,640 और सिदनई बराज पर 17,808। दरिया चनाब में मराला पर 22,000। अगले 3-4 दिन दरिया चनाब के हवाले से बहुत ही अहम है कि किसी बड़े सैलाब का पेशखमा ये बादल हो सकते हैं। खानकी पर 27,000, कादराबाद पर 8,600, त्रिमू बराज पर 21,070 और पंजनंद पर 23,771 डाउन स्ट्रीम है। दरिया जेला में मंगला डैम से 10,000 क्यूसेक, रसूलपुर से खराज 0। दरिया सिंध में स्कर्दो 1,20,000, प्रताप ब्रिज 1,85,000, बिशाम 1,87,000 और त्रिबेला डैम से 2,60,000 क्यूसेक यानी 2,59,700 क्यूसेक छोड़ा जा रहा है। ये 2.5 लाख से ज़्यादा है। स्पिलवेज खोले गए थे रात 10 बजे, उन्होंने बताया भी था, तो अभी तक इतना ही लेवल छोड़ा जा रहा है। और 44,000 क्यूसेक जो है वो काबुल दरिया में आ, तो फिर से ये समझ लें कि 3.25 लाख की पोजीशन में जा रहा है। आगे फिर नदी नालों का पानी पड़ेगा चश्मा के साथ। काबुल कालाबाग पर 2,05,000, चश्मा पर 2,08,000, तौसा बिराज पर अल्हम्दुलिल्लाह खासा कम हो रहा है। अब 3,23,499 क्यूसेक डाउन स्ट्रीम है। ये आप समझ लें कि 4,26,000 से नीचे आया, अब 3,23,000 है जो आगे गुड्डू की तरफ जा रहा है, तो आप समझ लें 1 लाख क्यूसेक कम हो गया है। सक्खर पर जो है वो डाउन स्ट्रीम बढ़ गया है, पहले 3,26,000 क्यूसेक था, सॉरी गुड्डू पर, हाँ गुड्डू पर जो है वो डाउन स्ट्रीम बढ़ गया, पहले 3,26,000 क्यूसेक था, अब गुड्डू पर डाउन स्ट्रीम
3,35,807 क्यूसेक है जो आगे अपना सक्खर की तरफ जा रहा है। सक्खर बिराज पर जो डाउन स्ट्रीम है वो 2,48,000 क्यूसेक है जो अखराज है वो आगे कोटड़ी की तरफ जा रहा है। अब कोटड़ी पर जो अखराज है वो 40,770 क्यूसेक है जो केटी बंदर की तरफ समंदर में दाखिल हो रहा है। इतना बड़ा पानी का सैलाबी रेला। चलें खैर, अब नए डेटे के साथ फिर हाजिर होता हूँ क्योंकि आज बहुत ही अहम खबरें हैं। टच रहिएगा, मेरे इस चैनल चश्मे साकी को सब्सक्राइब करें क्योंकि इदारे आज बताएंगे जिस तरह से बारिशें हो रही हैं तो हो सकता है किसी दरिया में कोई वो फ्लड वार्निंग मज़ीद जारी करें। बहुत शुक्रिया, अल्लाह हाफ़िज़।